सो गाइस ये है डिस्कवर 135। तो यहाँ पर देखिए ये जो बाइक है मेरे पास आई है इंजन के लिए। तो यहाँ पर जैसे ही मैंने इसके इंजन को ओपन किया और तेल का बोल्ट यहाँ पर ओपन किया, यहाँ पर देखिए इससे पानी निकल रहा है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, इसके इंजन के बोल्ट को ओपन करता हूँ। देखिए यहाँ पर ये बाइक जो है पानी में डूब गई थी। देखिए यहाँ पर कितना पानी से निकला है। तो बाइक ये जाम हो चुकी है। यहाँ पर ये देखिए ये जाम हो चुका है। तो मैंने इसका इंजन करना है। तो यहाँ पर देखिए अभी बीच से पानी निकल रहा है। मैं इसको थोड़ा उधर करता हूँ। अभी देखिए यहाँ पर कितना पानी आएगा दोबारा। देखिए यहाँ से कितना पानी से निकल रहा है। पानी इससे निकलता हुआ, तो इसमें सारा जो है ये पानी मिक्स हो गया डिब्बे में। चलो मैंने इसका इंजन ओपन करना है, तब देखते हैं। तो भाई ये है वो डिस्कवर 135 जिसका मैंने यहाँ पर इंजन किया है। जो मैंने आपको दिखाया था कि ये पानी में पूरी की पूरी डूब गई थी। और आपको यहाँ पे दिखा दूँ, अभी भी देखिए इसकी लाइट में कुछ पानी है। तो यहाँ पर बाकी हमने इसका सारा काम कर दिया, इंजन कर दिया, कार्बोरेटर साफ़ करके यहाँ पर इसका एयर फिल्टर नया डाल दिया। तो चलिए अब मैं आपको इसकी साउंड सुनाता हूँ। बैटरी डाउन है भाई, किक लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पर इसका स्टार्ट होएगा भी हमें पता नहीं लग रहा। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर जो इसका साइलेंसर है, यहाँ पर हाथ रख लेता हूँ। देखिए इससे हल्की सी भी किसी तरह की टाइमिंग की यानी कि टैपेट की कोई भी साउंड नहीं है, कोई धड़कन भी नहीं है किसी तरह की, जैसे कि इसके अंदर कुछ धड़कन होती है। एक्सीलेटर दे के दिखाता हूँ। देखिए बंद हो गई। और ये तो आप लोगों को पता ही है कि जितनी बड़ी बाइक्स होती है ना, उनकी उतनी ही ज़्यादा बेहतर साउंड बनती है। इनके अंदर से कोई किसी तरह की साउंड नहीं आती। तो मैंने आपको जो दिखाया, यहाँ पर इसके अंदर ये पानी चला गया था भाई, ये बाइक डूब गई थी पानी में। तो जिसके करके ये जाम हो गई थी। तो फिर मैंने इसका पूरा टोटल इंजन किया है। और अब देखिए यहाँ पर बिल्कुल इसकी ज़बरदस्त रिफाइन इसकी साउंड हो चुकी है। तो वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर यदि पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।